नमस्ते दोस्तों। कल हमने आपके सामने हाई कोर्ट एलडीसी की आंसर की के बारे में आपको बताया था और हिंदी का पेपर हमने सोल्व आउट किया था। अब हम आपको हाई कोर्ट की कट ऑफ के बारे में बताना चाह रहे हैं कि जो लड़के की 100 जनरल के अंदर 190 जिसके बन रहे हैं वो अपने टाइपिंग टेस्ट शुरू कर सकता है और ईडब्ल्यूएस में 182, ओबीसी में 186, एससी और एसटी दोनों में देखा जाए तो 162 और 156। और अब हम बात करते हैं इसमें टाइपिंग टेस्ट। इसमें टाइपिंग टेस्ट होगा दोस्तों 100 नंबर का टाइपिंग टेस्ट होगा। जिस बंदे की ये मेरिट क्रॉस कर रहे हैं वो अपनी टाइपिंग अभी से शुरू कर सकता है, क्योंकि इसके अंदर क्या है कि हाई कोर्ट के अंदर टाइपिंग में 2 महीने लास्ट हद मार के आपको दिए जाएंगे, तो आप अपनी टाइपिंग अभी से स्टार्ट कर सकते हो। तो देखिए, टाइपिंग में इसमें 2 पार्टों में होगी। एक पार्ट में तो होगी हिंदी और इंग्लिश जो 5-5 मिनट की होगी, और हर 5-5 मिनट की टाइपिंग के बाद में आपको पार्ट बी के अंदर 50 नंबर का एफिशिएंसी टेस्ट होगा। एफिशिएंसी टेस्ट के अंदर दोस्तों आपको एमएस वर्ड के अंदर कुछ भी फॉर्मूला वगैरह, एक्सेल के अंदर एमएस वर्ड और एक्सेल में कुछ भी पूछ सकते हैं। और इसमें एक टाइपिंग का थोड़ा सा RSSM भी इससे अलग होती है इसकी टाइपिंग, तो इसकी एक बार मॉक टेस्ट देख के टाइपिंग पर उसी पे आप प्रैक्टिस करना। तो देखिए दोस्तों, कल मैंने लोगों के आंकड़ों के अनुसार आपको बता दिया है कि किस प्रकार से ये आप अगर इस मेरिट में आ रहे हो तो आपको टाइपिंग की तैयारी करनी स्टार्ट कर देनी चाहिए। और टाइपिंग की स्पीड को आपको मान के चलो कि 4 महीने कम से कम मिनिमम लगेंगे। थैंक यू दोस्तों।